हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सूरज कंप्यूटर्स। ये हमारे पास एक HP G6 लैपटॉप आया है। इसमें प्रॉब्लम मदरबोर्ड में है। इसका मदरबोर्ड ये इसका मदरबोर्ड है। इसमें प्रॉब्लम है कि सप्लाई इसमें सर्कुलेट नहीं हो रही है। DC में इसके 19 बोल्ट आ रहे हैं, उससे आगे इसमें बोल्ट नहीं बन पा रहे हैं। जो 3 और 5 बोल्ट बनते हैं मशीन को ऑन होने के लिए, वो नहीं बन पा रहे हैं, तो उसी को डायग्नोस किया जा रहा है। DC तक तो बोल्ट आते हैं, DC के आगे बोल्ट नहीं जा रहे हैं, तो उसी में देख रहे हैं ये मदरबोर्ड पे कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो इस प्रकार आप देखोगे सूरज कंप्यूटर्स पे सारा चिप लेवल का काम होता है। यदि आपका भी कोई भी मॉडल हो, लैपटॉप हो, किसी भी मॉडल का, लेनोवो, HP, डेल, जो भी हो, आप सूरज कंप्यूटर्स पर दिखा सकते हैं। धन्यवाद।